हाय गाइस, जैसे कि आप देख सकते हो, आज हम आ चुके थे कुल्लू और जाएंगे हम बिजली महादेव। आधे रास्ते तक हम पहुंच गए थे। उसके बाद हम थोड़ी दूर बचा भी बिजली महादेव। बाकी आप यहाँ का वेदर चेक कर सकते हो, कितना खतरनाक है। बादल बादल पास ही ऐसे लगते हैं, जो पास ही है। ठंडी हवा यहाँ पे चलती रहती है वैसे तो। बाकी आप देख ही सकते हो कितना प्यारा मौसम है। और थोड़ी देर बाद हम पहुंच गए थे बिजली महादेव और दर्शन करके आ गए।